बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग और अमेजिंग हो रहा है। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम दो हार्ड ड्राइव के ऊपर डिस्कस करेंगे। मतलब कि इनके अंदर एक सेम कॉमन फॉल्ट आ रहा है कि जैसे ही हम इसको हार्ड ड्राइव केस के थ्रू कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो ये हमें क्लिक और बीप की साउंड जो है देती हैं। मतलब कि किसी भी चीज़ से कनेक्ट नहीं होती, चाहे वो आप एलसीडी से कनेक्ट करें, चाहे यूएसबी से के थ्रू आप किसी रिसीवर से कनेक्ट करें, या फिर चाहे आप किसी लैपटॉप के अंदर इसको यूज़ करें, या फिर मोबाइल से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे तो ये आपको क्लिक क्लिक की आवाज़ जो या बीप की आवाज़ जो सुनाई देगी। तो हमने यूट्यूब पर काफ़ी ऐसी वीडियोस देखी हैं, तो यूट्यूब की ट्रिक से हम इसको फिक्स करने की कोशिश करेंगे। दो हार्ड ड्राइव के ऊपर आज हम टेस्ट करेंगे, तो देखते हैं क्या वाकई यूट्यूब की ट्रिक वर्क करती है। तो गाइज़ फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इस हार्ड डिस्क को चेक करवा देता हूँ। तो गाइज़ जैसे ही हम इसको कनेक्ट करते हैं हार्ड ड्राइव के इसका जो सर्किट होता है उससे, तो अभी मैं रिसीवर से दोबारा प्लग आउट करके प्लग इन करता हूँ। उसके बाद हमारी जो पावर है वो हार्ड डिस्क को मिलेगी। तो अभी मैं यूएसबी की वायर लगा रहा हूँ, तो देखते हैं लाइट जलती है। देखें गाइस, तो देखिए गाइस, वॉइस जो आ रही है आई थिंक आपको सुनाई दे रही हो। ठीक है, तो इस तरह ये हार्ड ड्राइव जो है वर्क नहीं करती और क्लिक क्लिक की आवाज़ जो है वो सुनाई दे, क्लिक की आवाज़ सुनाई देती है और किसी भी चीज़ से इजीली कनेक्ट नहीं होती। और जो दूसरी हार्ड ड्राइव है उसके अंदर भी सेम कॉमन फॉल्ट है। जैसे ही हम इसको भी कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो अभी ये इसको पावर नहीं मिली, तो हम दोबारा रिसीवर से प्लग आउट करके दोबारा प्लग इन करेंगे तो हमारी जो लाइट है वो ऑन हो जाएगी और पावर हार्ड डिस्क को मिल जाएगी। तो सेम इसी तरह उसकी ज़्यादा क्लिक क्लिक की आवाज़ की देता है तो देती है, और इसकी जो है हल्की है जो कि आपको सुनाई नहीं देगी। अभी हार्ड ड्राइव वर्क कर रही है लेकिन किसी चीज़ से कनेक्ट ये भी नहीं होती। तो हम इसको फेस करने की कोशिश करेंगे यूट्यूब की ट्रिक्स, जैसे वो इसकी केस बैक उतार कर इसके अंदर जो इसका फिलामेंट होता है वो हार्ड डिस्क की जो डाटा वाली डिस्क होती है राउंड सी, उसके ऊपर फिलामेंट होता है, तो वो उसको जस्ट नीचे कर देते हैं तो आपकी हार्ड ड्राइव जो है वर्क करना शुरू कर देती है। तो वैसे आपको बताता चलूँ कि आपने इसका हार्ड ड्राइव का केस जो है बिल्कुल एहतियात से खोलना है। इसके तमाम जो पेच हैं या नट हैं उसको अच्छी तरह खोल लेना। उसके बाद आपने इसकी केस को उतारने की कोशिश करनी है, अदरवाइज़ आपकी ऊपर वाली जो डिस्क है वो ख़राब हो सकती है। तो जस्ट आपने इसको अच्छी तरह खोल लेना है। खोलने मैंने वीडियो को शॉर्ट करने के लिए इनको ऑलरेडी खो रखा है, तो मैं अभी इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ केस को उतार कर। तो वैसे जैसे ही आप इसको खोलते हैं तो इसके अंदर एक बिल्कुल आईने नुमा एक डिस्क होती है जिसके अंदर आपका तमाम डाटा जो है वो स्टोर होता है। तो गाइस आपने बिल्कुल एहतियाती से इसको राउंड 33 खोलना। अगर इसके हार्ड डिस्क के ऊपर अगर एक भी क्रैश आ जाती है तो आपका डाटा पूरा जो है वो ज़ाया हो सकता है, मतलब कि आपकी डिस्क टोटली ख़राब हो सकती है। जस्ट आपने इसको बिल्कुल एहतियात से खोलना है और एहतियात से इसके ऊपर काम करना है। ठीक है, तो अभी मैंने जैसे यूट्यूब की ट्रिक थी वो फिलामेंट ऊपर था तो मेरा पहले ही नीचे था हार्ड डिस्क का। तो अभी देखते हैं इसको दोबारा लगा कर रिसीवर से कि इसके अंदर क्या मसला है, क्लिक क्लिक की आवाज़ कैसे पैदा होती है। तो चलते हैं अभी हम रिसीवर का देखें गाइज। क्लिक क्लिक की जो साउंड है वो सिर्फ इसकी वजह से होती है, जो फिलामेंट है वो कभी ऊपर आता है और कभी नीचे आता है। ठीक है गाइज, अभी हार्ड डिस्क जो है उसकी जो मोटर है, मतलब कि वो डिस्क है वो राउंड कर रही है, लेकिन अभी हम दोबारा इसको प्लग रिसीवर से आउट करके दोबारा लगाएंगे तो देखते हैं क्या मसला है इसके अंदर। तो अभी गाइस देखें लाइट ऑन हो चुकी है और हमारी डिस्क जो है वो भी घूमना शुरू हो चुकी है। और देखिए हार्ड ड्राइव हमारी क्या कर रही है। देखें बीप की आवाज़ जो है वो सिर्फ इसकी वजह से होती है, जब ये रोटेशन करती है तो ये बैक फारवर्ड होती रहती है, जिसकी वजह से हमारी हार्ड डिस्क जो है कम्प्लीट वर्क आपके फिलामेंट में हो सकता है। तो आप बेहतर यही होगा आप किसी कंप्यूटर हार्डवेयर वाले को हार्ड ड्राइव चेक कराएं, आप खुद फिक्स करने के बजाय, क्योंकि फिलामेंट एक सर्किट की नुमा होता है तो आप इसको फिक्स नहीं कर सकते। यूट्यूब पर काफ़ी जस्ट वो डिस्क से फिलामेंट को नीचे उतार देते हैं तो उनकी हार्ड ड्राइव फिक्स हो जाती है। मेरे ख्याल से ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो अभी मैं आपको दूसरी भी चेक करवा देता हूँ, तब तक ये कनेक्टेड है। तो
गाइस ये रही हमारी दूसरी हार्ड ड्राइव। तो इसका भी मैंने स्क्रू वगैरह खो रखे हैं और बिल्कुल सेम उसी तरह इसकी भी जो डिस्क होगी बिल्कुल मैंने नवा। तो आपने इसके ऊपर भी एहतियाती से काम करना है। ये आपने गौर रखना, जहन में बात रखनी है कि डिस्क के ऊपर कोई भी क्रैश ना आए, जिससे आपका डाटा परमानेंटली डिलीट हो सकता है, क्रैश हो सकता है। मतलब कि आपकी हार्ड डिस्क परमानेंटली ख़राब हो सकती है अगर डिस्क के ऊपर एक भी क्रैश आ जाती है। तो गाइस अभी देखें डिस्क खाली इसकी घूम रही है, लेकिन फिलामेंट डिस्क के ऊपर नहीं जा रहा। अगर डिस्क के ऊपर फिलामेंट जाएगा तभी हमारा ये डाटा रीड करेगी, मतलब किस चीज़ से कनेक्ट होगी। तो अभी हम दूसरी को इसके सेम इसी तरह खोल कर चेक करवा देता हूँ आपको कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे ही हम इसको लगाते हैं और फिर हम रिसीवर से प्लग आउट करके दोबारा प्लग इन करेंगे, तो उसके बाद जो इसको पावर मिलेगी। तो देखते हैं क्या ये क्या करती है। तो अभी देखें ये घूम ही नहीं रही इसकी डिस्क। अभी हम दोबारा इसको आउट करके लगाएंगे तो देखें गाइस डिस्क घूमी है, लेकिन कुछ देर घूमने के बाद दोबारा स्टॉप हो जाती है। तो इसके अंदर ये फॉल्ट है और इसका फिलामेंट जो है वो बिल्कुल हरकत ही नहीं करता और हल्की हल्की क्लिक क्लिक की आवाज़ देता है। जैसे हम फिलामेंट को ऊपर करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये नीचे चला जाता है, मतलब कि डिस्क को बिल्कुल भी रीड नहीं करता और इसकी डिस्क भी बिल्कुल घूमती नहीं है ठीक तरह से। इसके अंदर भी हार्डवेयर के अंदर प्रॉब्लम है। तो गाइस ये थी दोनों हार्ड ड्राइव जिनको मैंने आपको चेक करवा दिया। तो गाइज़ इनको यूट्यूब की ट्रिक से बिल्कुल भी फिक्स नहीं की जा सकता। तो गाइज़ मैंने काफ़ी यूट्यूब पर इस तरह की वीडियो ही देखी कि वो जस्ट डिस्क के ऊपर फिलामेंट होता है उसको नीचे करते हैं, तो उसके बाद बंद कर देते हैं हार्ड डिस्क को, तो उसकी उनकी हार्ड ड्राइव कनेक्ट हो जाती है। तो बिल्कुल भी ऐसे गाइज़ हार्ड डिस्क को ठीक नहीं किया जा सकता। आप कोशिश करें कि आप इसको किसी हार्ड ड्राइव स्टोर के ऊपर ले जाएं और उनसे इसको फिक्स करवाएं। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।